ज्यादातर हिचकियां हार्मलेस होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं, लेकिन क्या आपको पता था कि उनके बारे में कुछ मिथ्स भी हैं? बहुत से लोग मानते हैं कि हिचकियों मतलब है कि कोई आपको याद कर रहा है। सुनने में मजेदार है, लेकिन सच नहीं। हिचकियां आमतौर पर इसलिए आते हैं क्योंकि आपका डायफ्रागम थोड़ा इरिटेट हो जाता है। लेकिन यहाँ एक क्विक टिप है, अगर आपकी हिचकी 48 घंटे से ज्यादा रहती है या अगर उनसे आपको खाने, सोने या सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो डॉक्टर से चेक करवाने का टाइम है। लगातार हिचकी कभी कभी गहरी हेल्थ इश्यू का साइन हो सकते हैं। तो अगली बार जब आपको हिकअप्स आए तो पहले हमारी इजी टिप्स ट्राई करें, लेकिन याद रखें, यह जानना भी उतना ही जरूरी है कि हेल्प कब लेनी है। हेल्थी रहें, इन्फॉर्म्ड रहें।